आज हम बात करेंगे एक ऐसे नुस्खे की जो हमारे पूर्वज हमेशा यूज़ करते थे जब उनको खांसी होती थी। आज हम बात कर रहे हैं मुलेठी की, जो कि बहुत इजीली अवेलेबल है आपके घर में, या फिर आप मार्केट से भी ले सकते हो। ट्राई करना ऑर्गेनिक मुलेठी पाउडर लेने की। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपके पास एक ऐसा चम्मच होना चाहिए जिसमें एक साइड स्कूप हो। आपको 1 कप पानी में 4 स्कूप ऑफ मुलेठी पाउडर डालना है, 5 मिनट तक उबालना है और चाय की तरह सिप सिप करके पी जाना है। आप दिन में ये 3 से 4 बार कर सकते हो एंड डेफिनेटली यू विल फील द रिलीफ ऑफ कफ एंड